बसम्ल रिम्मा अल्लाम खुश आदी आप सबको मेरे चैनल पे और यहाँ पे रो लो लो पढ़ी हुई थी जिसके ऊपर हम रोटियाँ बनाते हैं यहाँ हलवा बन रहा था और वहाँ पे कौरमा बन रहा था चिकन कौरमा और ये क्यों बन रहा था इसलिए बन रहा था कि ये जशन नादुल्नबी है और आप सबको बहुत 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 ज़्यादा मुबारक हो और यहाँ पे शाम हमारा प्यारा बच्चा जो रोटी काटते हुए बहुत मुश्किल है ये काटना ठीक है धागे से काट रहा था इतनी मज़े और प्रोफेशनल तरीके से कि यम यहाँ पे घोष पड़ा हुआ था धुला हुआ था और यहाँ रोटियाँ भी बन रही थी साथ साथ और कबर वी की जाए थी ताकि गर्म ही रहे और हलवे की रेसिपी मेरे चैनल पर मौजूद है इसलिए आप देख सकते हैं और हम ये क्यों है? करते हैं हम इसलिए करते हैं कि जो हम में नहीं है हमारे प्यारे हम हाँ उनकी मफरत के लिए दुआ करते हैं कुरान खानी करते हैं और द्रुल पाक का जिक्र अस्कार करते हैं उनके लिए दुआ करते हैं अपनी दुआ करते हैं कि हमारी अल्लाह पाक नहीं खा जाए पूरी फरमाए हमारी मुश्किल परेशानी से बचाए हाँ दिन के सबसे बचाए आमीन सुमीन और यहाँ पर यही मैंने थोड़ी सी बनाई थी क्योंकि बुरा लगता है ना ज़्यादा मैं नहीं बना सकती क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा थे और वैसे भी जो है ना थोड़ा बुरा महसूस किया जाता है तो इसलिए मैंने थोड़ा सा ही बनाया आज मैं वॉइस ओवर ज़्यादा करी हूँ क्योंकि पब्लिक में बोलना थोड़ा ऑकवर्ड हो जाता है और यहाँ पे तो फिर देखा भी जाता है घूर घूर से आपने मोबाइल उठाया तो भी कैमरा उठाया तो भी इसलिए मैं थोड़ा जो हूँ ना क्या उसे कहते हैं केयरफुल रह के व्ला बना लेती हूँ आप लोगों के लिए क्योंकि व्लाग्स बनाना मुझे बहुत अच्छा लगता है पहले मेरी मतलब ना ऐसे टाइम पास था अब मेरी ये ना फुल टाइम हॉबी बन गई और यहाँ पर हम रोटी खा रहे थे अभी सुना पड़ के आंसू पर थी मैं थी थी और यहाँ पर बच्चों का इंटरव्यू आप सुनिएगा

यहाँ पे ना हमारी जो अम्मी है ना उनकी खलाम मुख्तार का चालीसवा था तो यहाँ पे उनके कपड़े दिखा रहे थे मतलब चालीसवें पे ना उनके उनके जो घर वाले उनको कपड़े भी देते हैं और सब जो हमारे तोफ़ीक होता है हम सब कुछ देते हैं मतलब खान पैसे हो गए सब कुछ जो भी आप देना चाहे दे सकते हैं और यहाँ पे जो है ना मैं आपसे ये बात करूँगी कि अली यहाँ पे था और अली की शरारतें तो आपको पता ही है ना कि कैसी होती हैं बस इसकी व्लॉग में एक शरारतें ना हो तो मैं कहती हूँ व्लॉग अधूरा होता है और ये ना डंडा उठाया हुआ था इसने और ये बार बार घुमाई जा रहा था और ना के ऊपर तारें थी तारों में अटक जाता तो और मसला होता पर फिर भी इसको समझाना बेकार है इसलिए मैंने कहा छो पर करो और मैंने ये कहना था देखिए अल्लाह पाक ने हर एक चीज़ का रिस्क लिखा है एक चूंटी का रिस्क लिखा है जिस तरह देखिए हम भी चूंटी अपना रिस्क लेके जा रही है इसी तरह हमारा भी अल्लाह पाक ने रिस्क लिखा है बस क्या करना है हमें थोड़ी सी कोशिश थोड़ी सी मेहनत करनी है सच्चे दिल के साथ और बस ये भी मेहनत करती है तो ही इसको खाना मिलता है अगर ये चले फिरेगी नहीं तो इसे खाना नहीं मिलेगा इसीलिए आप भी मेहनत करें हम भी मेहनत करेंगे अच्छे दिल से मेहनत करें नेक नीयत करके मेहनत करें इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह पाक हम सबको बहुत ज़्यादा देंगे आमीन सुबह आमीन और यहाँ पे जो है ना शाम का वक्त हो ही चला था तो मैंने कहा थोड़ा सा इसकी फुटेज बना लेते हैं थोड़ा सा ब्लाउ निकाल लेते हैं इसकी भी ताकि जो है ना थोड़ा बहुत हो जाए मेरे व्लॉग बहुत छोटे होते जा रहे हैं पता नहीं क्यों पर मैं वीडियोस बनाती हूँ एडिट करती रहती हूँ पर मैं जब एडिट करने बैठती हूँ तो मैं कहती हूँ नहीं ये भी नहीं ये भी नहीं ये भी नहीं ये भी नहीं फिर मैं चाहती हूँ मेरा व्लॉग ऐसा हो ना कि आप लोगों को अच्छा भी लगे आपके दिल को भी अच्छा लगे ये नहीं कि सिर्फ मुझे ही अच्छा लगे और जो जो चीज़ें मतलब आपको पसंद आती हैं मेरे व्लॉग में आप मुझे ज़रूर बताया करें ताकि जो है ना मैं उस लिहाज से व्लॉग में वो चीज़ें भी आपको दिखा सकूँ और आज के लिए मेरा व्लॉग जो है ना चुनू वनू इतना सा है उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करेगा अपनी राय दिया करें मुझे और इन जो है ना फिर मैं आपसे कल मिलूँगी इन शाला और बहुत ज़बरदस्त ब्लॉग के साथ क्योंकि आज मैं ईद नबी का सिर्फ आपके साथ खाना शेयर किया ना और सब कुछ शेयर किया पर कल जो है न मैं आपको प्रॉपर ईद नबी का जो हूँ ना डेकोरेशन दिखाऊँगी उसके लिए आपको कल का ब्लॉग देखना पड़ेगा क्योंकि व्लॉग कल का देखेंगे तो ही पता लगेगा तो अपना ख्याल रखिएगा मुझे दुआ में याद रखिएगा और फिर कल मिलते रहते हैं ख़ुदा फ़े